Today's story is important. It is about two trafficked women from Nepal who fought their way out of sexual slavery from the brothels of India's national capital, Delhi. At the heart of the national capital of India, Delhi, stands the Red Fort, where every year on Independence Day, the Prime Minister proudly hoists the Indian national flag representing the country's freedom. But just 20 minutes from the Red Fort is GB Road, a place that signifies anything but freedom for most of its inhabitants. Home to more than 3,000 sex workers, this place is a prominent destination for many traffickers in India and Nepal. Most women over here are confined in the tiny rooms of the shabby buildings, mainly against their wills. Around May 2021, Savitri, a trafficked woman from Nepal, was living in the brothel number 64 for many years, suddenly sent a frantic video message to her friend Daisy, requesting to be rescued immediately. यहाँ से निकालने होगा। अभी मेरे पानी पीने के पैसे भी नहीं है। मैं कहाँ से करूँ? कैसे खाऊँ? कहाँ से पीऊँ? Starving for 3 days and left with no money, Savitri desperately reached out to Daisy in the dying hope of being saved. What is Savitri's backstory? Let's hear it from her. Didi, आपको दोस्त क्या बोल के लाया था? महीना का 10,000 दूंगा, चल रहे थे झाड़ू पोछा करने के लिए, दिलवा देंगे। पहले कानून लड़की मिल गई, मैंने वाला दी थी, मुझे कान दिलवा दे। उसे बोला ठीक है, मैं दिलवा देंगी। उसे बोले सुबह वो लड़का आया था, सुबह लड़का आया, बोला इसका साथ जाओ। उसके बाद में उसे गाड़ी में बैठा दिया के मैंने सोचा अभी पोस्ट क्या नहीं पोस्ट। मैंने पूछा भैया कहाँ लेगी जा रहे, अभी तक भी नहीं पोस रहे, कहाँ लेगी जा रहे। हम पोसने वाले बोल गए जब यहाँ दिल्ली पोस के जब मैंने दीदी का हाथ में छोड़ दिया। Savitri also complains she and other sex workers were denied the food kits that came from NGOs for the sex workers during the COVID-19 pandemic. Rasan deta na aur doctor ke time mein pichle saal usse kuch bhi nahi diya. Savitri's friend Daisy, whose courage helped rescue her friend from the brothel, is a sex trafficking survivor from Nepal. She had run away from the same brothel house 6 months ago when the harassment had reached a point where she could no longer go, after living there for nearly 6 years. और मेरे को नेपाल से ले गया यार, और 15-16 साल की थी मैं। और उसके बाद मंजू को घर पे छोड़ दिया, मंजू का घर पे 1 महीना बैठा। उसके बाद मेरे को उनसठ में ले गया आया, उनसठ में ले गया आने के बाद मेरे को छोड़ के जबरदस्ती काम कराया। उसके बाद मेरे को मार पीट भी करता था, मैंने बोलता था ये काम मैं नहीं करूँगी। मार पीट क्यों कैसे करते, वो लकड़ी था, वो लकड़ी से हमको मारता भी था। हम भाग जाता था, फिर भी किधर भी जाके उसने मारता था। हमको थोड़ा तकलीफ होगी, हम सोता था, हम नाटक करते, ये करते सब बोलता था। कोई बोलने भी, कोई जवाब देने भी नहीं आता था, क्या करना क्या नहीं करना था। कस्टमर भी बहुत ज़बरदस्ती किया, मैं रोया। रोने के बाद मेरे को क्या बोलता था मंजू ने, ऐसे काम करने के लिए आया तो काम कर। वो सुबह आता था, शाम को चले जाता था। वो क्या करते क्या नहीं करते कुछ नहीं पूछते, सिर्फ वो पैसे का लालच में रहते हैं। Despite going through so much pain, Daisy did not lose hope, and through her determination, she also helped Savitri come out of a life of sexual slavery. और मेरे सहेली ऐसे जगह में फंस गया था, और उन्होंने बोला मेरे को ऐसा मजबूर हो रखा है, बोल के कॉल आया छुप छुप के। उसके बाद मैं एक सहेली को पूछा ऐसे किसी को मजबूर हो रहे क्या करूँ, उसने बोला हाँ ठीक है कर ले। उसके बाद मेरे को मैंने कंडे किया और निर्मला जी से किया। To know the present circumstances of the case, I met Nirmala Walter of Catalyst NGO in Delhi.
It was Catalyst NGO that promptly acted on Daisy's request to help Savitri out of the GB Road brothel. और फिर उसे उसमें हमने काम करा कि तुरंत उसने हमने दूसरे दिन जाके पुलिस को इन्फॉर्म करा और कमला मार्केट की पुलिस ने इसमें सपोर्ट करा. वो हमारे साथ गए और हमने उस लड़की को वहाँ से निकाला और उसके बाद उसको थाने लेके आए और काउंसलिंग करी. काउंसलिंग करने के बाद उसका मेडिकल कराने के बाद उसको वन स्टॉप सेंटर में रखा गया. वहाँ कंटिन्यू काउंसलिंग हुई उसकी. पर हमें इस बीच बहुत प्रॉब्लम हुई क्योंकि एक जेन्युइन केस था. जो लड़की वहाँ से निकलना चाहती थी पर उस समय हमें FIR करने में ही 72 hours लग गए. जब DM बीच में आया तो उसके बाद हम ये FIR 72 hours के बाद ये FIR हुई. और इस केस में सबसे अच्छी बात ये हुई कि साथ के साथ उसका जो मुआवजा है उसके लिए भी अप्रूवल आ गया है. तो उसने जो इतना टाइम यहाँ बिताया और उसको उसके पैसे नहीं मिले, ना वो अपने घर वालों को हेल्प कर पाई, ना अपने बच्चों को कुछ हेल्प कर पाई, तो गवर्नमेंट की तरफ से एक अच्छा इनिशिएटिव हो गया. जल्दी से जल्दी उसका जो कॉम्पनसेशन का पैसा है वो अप्रूव हो गया. Savitri is currently being rehabilitated at Shakti Savamu NGO in Nepal, but her journey still looks tough, says Nirmala Portal from the NGO. जो भी लड़कियां ट्रैफिकिंग हो जाती हैं, हमारा समाज उन्हीं को गुनहगार समझता है. ये नहीं समझता है कि लड़कियां जो पहले से वो तो पीड़ित हैं, वो बिना गलतियों कोई एक गलत करता है और उसकी सज़ा लड़कियां पाती हैं, महिलाएं पाती हैं. इसी वजह से अगर हम इनको इनके गांव भेज दें तो गाँव वाले भी इनको एक्सेप्ट नहीं करेंगे अभी. इसीलिए थोड़ी इनको पहले हम स्ट्रॉन्ग बनाकर अगर कोई इनसे सवाल पूछे तो ये बता सके कि मैं गुनहगार नहीं हूँ, जिसने मुझे ये करवाया वो गुनहगार है. After going through the unspeakable pain for many years, both Savitri and Daisy finally gathered the courage to fight their way out of sexual slavery and take legal actions against their captor Manju. However, while Manju's accomplice Shanu has been caught so far, Manju is still on the run. Nirmala Podal believes that Ranu is the scapegoat in this case. Although she has been involved in harassing both Savitri and Daisy and trafficking many girls from Nepal. Rano ke bare mein agar hum log baat karenge to Rano bhi ek victim hai. सबसे पहले तो हम यही कहना चाहते हैं कि वो भी एक विक्टिम है. जैसे वो भी 14-15 साल की थी, उसको भी इंडिया कोई ना कोई व्यक्ति उनको उसको लेकर यहाँ पर भेज दिया. जब वो उसको भी कुछ पता नहीं था, जब वो यहाँ पर काम करने लगी, जैसे कि वहाँ की जो कोठा वाली मालकिन है तो वो उसको काम कराते कराते इस केस में इन्वॉल्व तो हो गई, ट्रैफिकर बन गई. केस से दिखता तो है कि वो ट्रैफिकर है. While speaking with Savitri and Daisy, we found out how fake Aadhaar cards were pocketed for them and possibly for other similarly clueless sex workers without having to record their biometric data. The in charges of these brothels, referred to as madam, would charge the ladies between ₹300 to ₹500 for the fake Aadhaar cards and other identification cards. 6 months later, I met Savitri again in Delhi when she came here for her final court hearing. She said she was shocked to find out that her own husband was involved in trafficking. Her husband sold her for 1,60,000 Nepali rupees. How did you know that your husband is involved? उसे नंबर दे दिया. नंबर देने के बाद में फिर वो लड़की को साथ भेज दिया. उसके बाद में वो लड़की से भी मेरा हस्बैंड को बाद में वो लड़की के साथ भेज दिया. उसके बाद में फिर वो लड़की ने वो लड़का मिला दिया. उसके बाद में फिर दिल्ली में पहुंचा दिया. उसके बाद में मैंने पता चल दिया अपना हस्बैंड ने ऐसे करते, विश्वास नहीं करना चाहिए. Hundreds of trafficked women are fighting every day in these brothels to escape captivity and lead a free life. But Savitri and Daisy could escape their dreadful fate. They hope other trafficked women also find help to come out of India's brothels. छह महीने में किस तरह से बदल गई आपकी जिंदगी? अपना देश तो देश होती है. अपना देश में तो एक कुत्ता देखता ना उसको भी अच्छी लगता बोलता ना उसे